यूं कहूँ तो जुल्फ़े नूरानी, यूं कहूँ तो जुल्फ़े नूरानी निगाहें समंदर सी, यूं कहूँ तो जुल्फ़े नूरानी निगाहें समंदर सी, कहने पे आया तो तेरे दिल का हर एक राज लिख दूंगा। यूं कहूँ तो जुल्फ़े नूरानी आंखें समंदर सी, कहने पे आया तो तेरे दिल का हर एक राज लिख दूंगा। इस छोटी सी दुनिया में, इस छोटी सी दुनिया में तुम्हारी विशेषताओं पे आया तो ना जाने और मैं कितने किताब लिख दूंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अगला मतला पेश करता हूँ कि सुलझे खुले बाल हैं उसके, सुलझे खुले बाल हैं उसके, उलझाने वाले होठ पूरे गुलाबी हैं। सुलझे काले बाल हैं उसके, उलझाने वाले होठ पूरे गुलाबी हैं। उसके रंग के अलावा पक्का क्या है? सुलझे काले जुल्फ हैं उसके, उलझाने वाले होठ पूरे गुलाबी हैं। उसके रंग के अलावा पक्का क्या है? शहर दर शहर घूम के देख लिया मैंने, अरे उसके अलावा दुनिया में रखा क्या है? बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक गई बताऊंगा, वो भी बताऊंगा, दीपक भैया सब आएगा। तो अगला मतलब है कि आजकल इंस्टाग्राम पे ट्रेंड चला है, लड़कियां अपने बालों में फूल लगा के काफ़ी पोस्ट और स्टोरियां करती हैं। तो उस पर मैंने एक शेर लिखा था कि ज़माने गुजर जाएंगे तुम्हारी खूबसूरती सुनाते, ज़माने गुजर जाएंगे तुम्हारी खूबसूरती सुनाते, तुम ही बताओ ना तुम्हें कैसे समझाऊं। ज़माने गुजर जाएंगे तुम्हारी खूबसूरती सुनाते, तुम ही बताओ ना तुम्हें कैसे समझाऊं। इस नापाक आशिक़ की एक ख्वाहिश है कि मरने से पहले तुम्हारे केश का मैं फूल बन जाऊं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और आगे एक मैं गज़ल सुनाने वाला हूं आप लोगों को। ये गज़ल मैंने कुछ उस दरमियान लिखा था जब मैंने उनसे प्यार का इजहार करने का सोचा था, उनको ये भेजा था, हुआ भी था। अब आगे की बातें आगे बताएंगे, पहले गज़ल पे ध्यान देंगे। इजाज़त चाहता हूँ कि तू बता तुझे मैं क्या लिखूं, तू बता तुझे मैं क्या लिखूं, क्या अपने कविता का सार लिखूं। तू बता तुझे मैं क्या लिखूं, क्या मैं अपने कविता का सार लिखूं, या मेरी लिखी पंक्तियों का तुझे हकदार लिखूं। क्या मैं अपनी कविता का सार लिखूं या तुझे मेरी पंक्तियों का हकदार लिखूं। बन जा जो तू, बन जा जो तू नदी, बन जा जो तू नदी, तो मैं तुझे समुंदर साहिल के उस पार लिखूं। लिखूं अपनी छोटी कहानी, लिखूं अपनी छोटी कहानी, जिसमें तुझे मैं अपना संसार लिखूं। तू बता तुझे मैं अपना प्यार लिखूं या इन पंक्तियों का तुझे हकदार लिखूं। आगे की पंक्तियां पकड़िएगा। या फिर लिखूं खुद को तेरा दीवाना, या फिर लिखूं खुद को तेरा दीवाना, या बन जाऊं तेरे दिल के शहर का जमाना, या न, और यदि ना मिली तेरे मोहब्बत का परवाना। परवाना समझते हैं आप? चिट्ठी, चिट्ठी। या फिर बन जाऊं तेरा दीवाना, या बन जाऊं तेरे शहर का मैं जमाना, या यदि ना मिली तेरी मोहब्बत का परवाना, तो इससे बेहतर होगा मर ही जाना। बहुत शुक्रिया। इस गज़ल की अंतिम पंक्तियां पकड़िएगा कि या फिर इन सब बातों को छोड़ के, या सिर्फ इन बातों को छोड़ के सिर्फ तुझे मैं प्यार लिखूं। तू बता तुझे मैं प्यार लिखूं या परिवार लिखूं। तू बता मैं तुझे मैं प्यार लिखूं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मिल जाए कोई समंदर उसकी याद में तो, मिल जाए कोई समंदर उसकी याद में तो, वो भी कर लूं मैं पार अपनी मोहब्बत की नाव से। मिल जाए कोई समंदर उसकी याद में तो, वो भी कर लूं मैं प्यार अपनी मोहब्बत की नाव से। इतने चूमे थे पैर मैंने रुसवाई के समय, इतने चूमे थे पैर मैंने रुसवाई के समय, कमबख्त होठ चिपका दिया था उनके पांव पे। बहुत शुक्रिया। एक आखिरी मतला पेश करता हूँ क्योंकि समय की पाबंदी है, सुनाने को बहुत कुछ है, कभी और सुनाएंगे। तो याद बिखरे हैं शबनम की बूंद में, याद बिखरे हैं शबनम की बूंद में, ख्वाबों का मजमा लगाने ये शाम क्यों नहीं आता। याद बिखरे हैं शबनम की बूंद में, ख्वाबों का मजमा लगाने ये शाम क्यों नहीं आता। यूं तो गम भुलाने हम भी मैं खाने को रवाना हो सकते हैं, पर उनकी निगाहों को जो भुला दे ऐसा जाम क्यों नहीं आता, ऐसा जाम क्यों नहीं आता। कि तू आना मेरी चिता को तकने,
तू आना मेरी चिता को तपने, जब चंदन पे अवशेष मेरा शरीर तुझको मौन पाऊंगा। तू आना मेरी चिता को तकने, जब चंदन पे अवशेष मेरा शरीर मौन तुझको पाऊंगा। छू के देख लेना आखिरी बार, शायद तेरे स्पर्श से उठ खड़ा हो जाऊंगा। छू के देख लेना आखिरी बार, शायद तेरे स्पर्श से उठ खड़ा हो जाऊंगा। यदि ना भी उठा तो खुशी इसकी होगी कि तू मेरे आस होगा। यदि ना भी उठा तो खुशी इसकी होगी कि तू मेरे आस होगा। जीते जी जिसे पा न सका वो जाते जाते मेरे पास होगा। बहुत शुक्रिया। दैट्स माय टाइम। माय नेम इज निशांत पाठक।